लगातार हो रही मूसलाधार बारिश ने बिजनौर में बाढ़ के से हालात पैदा कर दिए हैं। कुछ इलाकों में बारिश राहत बनकर बरसी तो कुछ इलाकों में बारिश ने आफत मचा डाली। पहाड़ी क्षेत्रों पर हो रही लगातार मूसलाधार बारिश से जिले की कई नदियां उफान पर हैं। बिजनौर के अफजलगढ़ में नचना नदी का पानी दुकानों और घरों में घुस गया। दुकानदार देर रात तक अपने सामान सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाने में लगे रहे। फ्रंट न्यूज़ ब्यूरो बिजनौर।